नमस्कार लेखणी नमस्कार आपण आलेलो आहोत समाजवादी पक्षाच्या पक्ष कार्यालयावर बुलढाणा जिल्ह्यातील देवठा इथे या ठिकाणी आपले बुलढाणा जिल्हाध्यक्ष सन्माननीय याकूब खान पठान आणि महाराष्ट्र प्रदेश सचिव सन्माननीय लियाकत सर आणि महाराष्ट्र समाजवादी पार्टीचे बुलढाणा जिल्हा उपाध्यक्ष माननीय मॅडम उपस्थित आहेत आपण आता या आहे निवडणुकीच्या आधारावर आपण यांना काही विचारलं खरं प्रथम सर आपला परिचय सब्जार खान समाजवादी पार्टी महाराष्ट्र प्रदेश सचिव आपले या निवडणुकीच्या पार्श्वभूमीवर काय रणनीती आहे आज आम्ही इथे बुलढाणा जिल्हा मध्यवर्ती कार्यालयावर आलेलो आहोत जिल्हा अध्यक्ष यातू प्रधान पार्टीच्या आदेशानुसार मी या कार्यालयावर एव्ही फॉर्म पार्टीचे एव फॉर्म घेऊन इथे आले हो। जाऊ आणि पुढची रणनीती जी आहे इलेक्शनची राजकारण जे करणार आहे आमचे जिल्हा अध्यक्ष त्यांच्यावर जे ठरवलं आहे ते त्यांच्या हिशोबाने ते करणार हिशोबा जागा लढवणार आपण जिल्ह्यामध्ये आता त्यांनी यांच्या जा पहिले जेव्हा झालेली होती मुंबईला त्यावेळेस त्यांनी आम्हाला दहा ते पंधरा जागा लढवायचं सांगितलेले होते आता त्यांचा काय विचार आहे तेव्हा ते आम्हाला पाहावं लागेल जिल्हाध्यक्ष साहेब तुमची काय तयारी आहे हमारी तैयारी ये है कि माननीय अबू आसिम साहब आमदार हमारे नेता जो विश्वास के ऊपर हमारे वो नगर पालिका के लिए तो जिले के अंदर जहां जहां सीटें लगाना है तो उस आदेश अनुसार जैसे हमारे ल्याकत भाई ने यहाँ तक क्या परवेश भाई आ, एक ही फॉर्म उनके पास में दिए हैं विश्वास पर वही विश्वास के हम हमारे राव भाई हमारे ल्याकत भाई और परवेश भाई इनका विश्वास देखते हुए कि जो मुझे एबी फॉर्म वगैरह इन लोगों ने मुझे भेजे हैं और माननीय आसिम साहब का यहाँ पर नाम ऊंचा करके और यहाँ से सीधे चुनाव कर नगर अध्यक्ष के लिए और नगर सेवक के लिए चिकली चिकली मतदान चिकली में लड़ाएंगे बुलढाणा में लड़ाएंगे बुलढाणा में, में नगर अध्यक्ष के लिए लड़ायेंगे चिकली में नगर अध्यक्ष के लिए लड़ायेंगे और नगर सेवक भी लड़ायेंगे और सिंघल राजा हरदेवल राजा और जितने भी हमारे जहां पर भी होगा वहां हम इनके आदेश अनुसार हम चाहे लड़ाने की पूरी कोशिश करें रहे हैं तो जो लड़ाने वाले उम्मीदवार उनकी उम्मीदवार की जाति जाहिर हो गई क्या नाम कंफर्म हो गया कंफर्म तो क्या इन लोगों ने मेरे पास में अर्जी वगैरह लाकर दिए है और वो जो जिसकी कैपेसिटी अगर लग लेगी और उसकी वोटिंग वगैरह का उसका जो भी कुछ काम कार्य अच्छा होगा हम उसको टिकट लेंगे एटी फॉर्म लगा के और उसको चुनाव के लाने की कोशिश करेंगे और अबू असम साहब के हम हाथ मजबूत करेंगे अगर यादव जी के हाथ मजबूत करेंगे गठबंधन के लिए आपका आपका क्या राय है गठबंधन का अभी कुछ आदेश हमारे को आया ही नहीं क्या गठबंधन इसके साथ से लेकिन अगर जो जहां सेकुलर सीट अगर जो निकलती है और हमारी वजह से कुछ कम अगर जो होता है तो हम उनको समझा के ये बात करेंगे कि भाई यहाँ पर समाजवादी की सीट लड़ाएंगे आप हमारे साथ में रहोगे अच्छा। तो आपके पास में अभी कितने उम्मीदवार हैं हमारे पास में तो एक नगर अध्यक्ष बुलढ़ने के लिए है और चार सीटें हमारे को ऐसी है बुल्ढाने के बुल्ढाने के क्या वो सीटें निकल सकती हमारे सरकार जो है।, तो उनके है उनके बुल्ढा में रहते हैं उनका भी बहुत कार्य अच्छा है और उन्होंने भी बहुत काम कर, कर चुके हैं इसलिए एक अपनी तो सीटें वहां से ज्यादा निकलने की कोशिश होती महाराष्ट्र महाराष्ट्र प्रदेशा तो तो सचिव या नाता ने अपन घाटा खाली आने घाटा भरी कि उम्मीदवार है अभी कहीं याद है आज जे जिले अध्यक्ष है हाँ। काम सोपले है आता तुम्हारे घाटा खादी जिध्यक्ष कि उम्मीदवार लड़ाई अश्चित के लिए है कहीं कन्फर्म नहीं

उम्मीदवार जो समाजवादी पार्टी से खड़े रहना चाहता है वो हमसे संपर्क करें कि माननीय अबू आसिम साहब ने और लिया भाई ने और अपने परवेश भाई सिद्धिजी ने और राउत भाई अपने औरंगाबाद की चारों ने जो अमदा साहद ने जो विश्वास करके हमारे पर जो एपी फॉर्म भेजे हैं तो समाजवादी पार्टी से जो इच्छुक लोग लड़ना चाहते हैं उन लोगों ने हमसे संपर्क करना चाहिए और उनको ही टिकट के साथ में हम उनको लगाने की पूरी कोशिश करेंगे और चुनाव चलाने की कोशिश करेंगे और उनको जो संपर्क यहाँ पर हमारे से संपर्क करने की कोशिश करें और उनकी अर्जी जो भी कुछ अर्जी हमारे पास में दाखिल करें और उस अर्जी के मुताबिक हमको कैसा इसको लड़ाना है कैसे करना है उसमें आप संपर्क लिए मेरा जो नंबर है नाइन फाइव जीरो थ्री एट नाइन फाइव ट्रिपल टू हमको संपर्क करें और यहाँ आके हमको अगले नगर सभा के लिए लड़ने के लिए संपर्क में हमको सागर करें जनता के लिए क्या संदेश है जनता के लिए, की लिए, की लिए, की लिए, के लिए तो हम तो बिल्कुल कंटिन्यू काम करते रहते हैं जनता के लिए यह कहते तो हैं अभी कुछ नया चेहरा देखना चाहिए क्योंकि आप ये जो राष्ट्रवादी कांग्रेस ये वो सब हो चुके हैं लेकिन अभी समाजवादी पार्टी का जो है जगह जगह इंसानियत की बात करती है बराबर ना हिंदू की बात ना मुसलमान की बात ये करती है मोहब्बत की बात जनतेला काय संदेश आहे महाराष्ट्र प्रदेश सचिव यामध्ये जनतेसाठी तर आम्ही चोवीस तास चालू लागेल नगरपालिकेमध्ये जिथे पण सीट असेल तिथे आम्ही लढवणार बुलढाणा गेले देखील किती महिला उमेदवार लढवणार आपण असं काही तीन दोन नाही का दोन ते तीन जागा लढवणार